بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وبينات، وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أي پیغمبر جو ہم نے بھیجے ہیں یعنی مخلوق کی اصلاح کے لیے، ان کو ہم نے ایک دوسرے پر فضیلت عطا کی. ان میں سے بعض وہ ہیں جن سے اللہ نے کلام فرمایا، ان میں سے بعض کو اللہ تعالیٰ نے بدرجہ بلندی عطا فرمائی. ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو کھلی نشانیاں دیں اور روح القدس سے ان کی مدد فرمائی. اگر اللہ چاہتا تو ان کے بعد والے لوگ اپنے پاس روشن دلائل آ جانے کے بعد آپس میں نہ لڑتے، لیکن انہوں نے خود اختلاف کیا، چنانچہ ان میں سے کچھ وہ تھے جو ایمان لائے اور کچھ وہ تھے جنہوں نے کفر کیا. اگر اللہ چاہتا تو آپس میں نہ لڑتے، لیکن اللہ وہی کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پوری مخلوق کو اسی طرح بنایا ہے کہ کچھ کو کچھ پر فضیلت رکھی ہے. ایک سے پانچوں انگلیاں ایک سی نہیں رکھی، سب کو غریب نہیں بنایا، سب کو امیر نہیں بنایا، سب کو ایک طرح کی نعمتیں نہیں دی، کچھ کو اوپر کیا. تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی کچھ کو افضل بنایا، کچھ کو دوسرا. اس طرح ان کو ایک دوسرے کے اوپر فضیلتیں دی، کسی کو کوئی فضیلت دی، کسی کو کوئی فضیلت دی. اصل میں یہ تھا وہ کہ یہودی جو تھے وہ اپنی قرآن نہیں کہا تھا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے تمام عالموں میں فضیلت دی تھی، لیکن وہ فضیلت کی وہ قدر نہیں کر سکے، جو نعمتیں ان کو دی تھی قدر نہیں کی، تو ان کے اوپر غضب اور ذلت مسلط کر دی گئی. تو انہیں مگر یہ تھا کہ وہ ایک دفعہ آدمی کے ذہن میں بڑائی آ جائے، چاہے وہ اس بڑائی کا وہ نہ کرے عموماً، وہ کیا ہوتا ہے پھر جو ہے وہ ان کی نسلیں بھی اس میں پھر بڑائی اللہ کو پسند نہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ زمین پر جو گناہ سب سے پہلے ایجاد ہوا شیطان نے وہ تھی استکبر، انا خیر من. شیطان ایک بہت بڑا عابد تھا، ہر جگہ زمین کا کوئی آسمان کا چپا چپا کوئی ایسا نہیں تھا جہاں اس نے سجدہ نہ کیا، اور اللہ کا بہت مقبول ہو گیا تھا. تو اسے بڑی فضیلت حاصل ہو گئی تھی، تو وہ سوچنے لگا کہ میں کائنات میں سب سے زیادہ افضل ہوں میں، تو بس میں تو یہ بات ذہن میں آ گئی، اس میں بڑائی پیدا ہو گئی تھی. تو یہ بڑائی اللہ کو بالکل پسند نہیں کسی چیز پر. نعمت ہے، دیکھیے ایک ہے، دو چیزیں ہیں اس میں، بڑا چھوٹا سا فرق ہے لیکن بہت بڑا فرق ہے، باریک سا نازک سا فرق ہے لیکن بہت بڑا فرق ہے. اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت پر شکر کرنا یہ الگ چیز ہے، اور اللہ کی دی ہوئی نعمت پر تکبر کر لینا، اکڑ جانا، فخر کرنا یہ الگ چیز ہے. دونوں چیزوں میں فرق ہے. آدمی جب نعمت کو یہ سمجھے، اصل میں تکبر اور غرور جب آتا ہے، جب وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرا کمال ہے، انما ہوتی تو وہ اعلیٰ علم عندی. قارون نے کہا تھا یہ مال میری کمائی کا ہے، میں نے کمایا اپنے ہاتھ سے. لیکن جب یہ سمجھے گا کہ یہ بھیک ہے مجھے اللہ کی، تو بھیک کا جتنا احساس ہوتا چلا جائے گا اتنا آدمی جھکتا چلا جائے گا. شکر کی، شکر اور فخر میں یہ ہے کہ فخر میں آدمی اکڑتا ہے اور شکر میں جھکتا ہے، یہ ہوتا ہے شکر. اس لیے شکر انتہائی محبوب، فخر اور کبر انتہائی ناپسندیدہ ہے.
तो इनको अपनी बढ़ाई का एहसास रहा, ये होता रहा है। अब देखिए ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जो है पुरानी यहूद के तरीक़े पर चलोगे, यहाँ तक कि वो भी गो के सुराख में घुसेंगे, तुम भी। हमारे यहाँ भी मुसलमानों में ये चीज़ है, ये बनी इसराइल जब इनके साथ अल्लाह ने नबियों की वजह से इनको फजीलतें दी और अम्बिया अलैहिस्सलाम देकर इनको नवाजा, तो अम्बिया से मुसलसल लड़ते रहे, उनकी फजीलत को माना नहीं, इन्होंने तस्लीम नहीं किया, उनकी मौजूदगी में उनकी कदर नहीं की कभी, हमेशा उनके साथ बेअदबी करते रहे, उनके साथ तोहीन करते रहे, सताते रहे, तकलीफ देते रहे। और जब वो नबी चले गए तो फिर हम तो फला नबियों की औलाद में हैं, हम तो फला नबियों की औलाद में हैं, हमारे बराबर तुम कैसे हो सकते हो, हम तो मूसा की उसमें हैं, हम तो बनी इसराइल में हैं, सारे अम्बिया में ऐसे हुए, ऐसे हो सकते। तो उमूमन मुसलमानों में भी ये बात होती है, खुसूसन बुज़ुर्गों की बस्तियों में आम तौर पर ये बात होती है कि जब वो बुज़ुर्ग मौजूद होते हैं, अल्लाह वाले मौजूद होते हैं, तो उनकी कोई कदर नहीं करती। तो हमारे यहाँ का लड़का है, फलाँ के बेटा है, तो हमारे सामने नाक किस था, हमारे साथ खेलता आया है, ये कैसे बुज़ुर्ग बन जाएगा, उसको अकीदत और मोहब्बत नहीं। और जब वो चले जाते हैं तो फिर कहते हैं हम तो फलाँ की औलाद हैं, हमारे तो बुज़ुर्गों की औलाद हैं। हमारे यहाँ फुलत में खुद ही हाल था, हज़रत मौलाउद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह के हयात में लोग आया करते थे यहाँ पर, होते तो वो हज़रत के यहाँ हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में, हज़रत मौलाना यूसुफ़ साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में तबलीगी जमात कहीं किसी बुज़ुर्ग बड़े उलमा के यहाँ जाते थे तो उनसे कहते थे वहाँ तश्कील मत करना, सिर्फ कारगुजारी सुनाना और दुआ को कहना, ताकि उलमा का एहतराम दिल में रहे। हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने बहुत फूक फूक कर कदम रखा, अल्लाह ताला ने उन्हें समझाया था, इस तहरीक को पूरी दुनिया में अल्लाह की तरफ से फैसला करवाया था उन्होंने, अल्लाह से मंजूर करके भीख में मांग कर ये तहरीक ली थी उन्होंने, हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने। तो उसके सारे ज़ाब्ते और कायदे भी इंतहाई वो किए, तो आखिरी दर्जे में हसासियत के साथ के ज़रा हज़रत फरमाते ज़रा सी बेवसूली हो जाएगी तो ये काम बजाय फ़ायदे के बहुत नुकसान को पहुँच जाएगा, इसलिए उलमा की बेगरामी ना आए, कहीं ऐसा ना हो कि वो जो है ज़रा दीन का काम करने लगे तो अपने को जो है आलिमों से आगे बढ़ा कहने लगे, इसलिए उलमा के यहाँ जाएँ तो तश्कील भी नहीं करें, वहाँ ये हुआ करता था शुरू, तो हमारे यहाँ वो आया करते थे तश्कील नहीं करते थे। तो फिर जब बाद में हज़रत मौलाना इलियास हज़रत मौलाना अलाउद्दीन साहब कब के चले भी गए तो यहाँ यूँ कहा करते थे भाई यहाँ तो मौलाना इलियास साहब ने भी तश्कील को मना किया, हमें खूब याद है अपने बचपन में सब लोग यहाँ हमारे नमाजी जामा मस्जिद के कहते थे तो तुम्हें अकल नहीं है, तुम्हें पता भी है फुलत है, हम फलाँ शाह वलीउल्लाह की औलाद हैं, हम फलाँ के हम घर में ये वो, ये भी बनी इसराइल भी यही कहते थे। तो उन्होंने ये कहा, एक यहूदी ने एक सहाबी से अंसारी सहाबी से कहा कि तुम्हारे नबी क्या हैं, तो अल्लाह से कलाम करते हैं कहीं, मूसा रोज़ाना जाते थे कोहे तूर पर कलाम, नबी की तुम्हारे नबी की क्या हैसियत है हमारे नबी के मुकाबले में, तो अल्लाह के नबी की तौहीन तो बर्दाश्त नहीं होती। उन्होंने ज़बर से चाटा मारा, वो गिर गया, वो फिर इस पर उछलने लगा कि मूसा ज़्यादा है, वो ज़्यादा है, तो लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा तफाखुर को नापसंद फरमाते थे और आप कहते थे कि देखो मुझे नबियों से बढ़ाओ नहीं, दूसरे नबियों के मुकाबले में वो मत करो। ये अलग बात है, अम्बिया अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से जब आपकी फजीलत तय हो गई तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि आप पर जो वही आएगी वो तो अमानत है, सबको पहुँचाना है वो, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना सैयद उल्द आदम, मैं आदम की औलाद का सरदार हूँ, वला फ़ख्र, और मैं फ़ख्र नहीं करता, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले कायनात में मेरा नूर पैदा किया गया, ये बताने के लिए अल्लाह ने हुक्म दिया। अल्लाह के नेक बंदों के साथ भी ऐसा होता है कि उनको आजी इनकसारी अपने को, हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह ने फरमाया करते थे कि मैं अगर काबे में कसम खाकर कह सकता हूँ कि मैं जो है ये कुत्ता मुझसे अफजल है, कुत्ता मुझसे अच्छा लगता है मुझे, काबे में कसम खाकर ये कह सकता हूँ, लेकिन कभी जब कहलवाया गया उनसे तो कह दिया कि बता दो कि मुझे कुतुब बना दिया गया, कह दो मुझसे, कह दो तो कहलवाना, कह कभी अल्लाह ताला हुक्म देते हैं तो कह, ताकि लोग फ़ायदा उठाएं, जब अल्लाह को अपने बंदों से फैज़ पहुँचाना होता है तो उसकी तशहीर भी करवाते हैं अल्लाह ताला अपने मनादी की वजह करते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि फ़क्र मत करो, तुम दूसरे नबियों से मुझे बढ़ाओ नहीं। तो ये इस पर ही आयत नाजिल हुई कि बिला शुबा इसमें कोई शक नहीं कि ये नबी आए थे जो लोगों के फ़ायदे के लिए, उसके लिए इनमें से किसी को किसी पर कोई फजीलत दी, किसी को कलाम किया गया, किसी को और दूसरे दर्जे दिए गए, कलाम के अलावा और दूसरे दर्जे दिए गए, मतलब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर आयत निशानियाँ नाजिल, ख़ास खुली निशानियाँ नाजिल की गई उनको। अब कैसी निशानियाँ दी थी कि वो मर्दे को कहते थे कुम बिज़्निल्लाह तो ज़िंदा हो जाता था, अंधे के आँख पर आँख फेरते थे तो आँखें सही हो जाती थी, बर्स और जुनून और कोड़ी के हाथ पर हाथ फेरते थे जिस पर तो सही हो जाता था,
तो उनको इस तरह की निशावाइयत ना हो, बिरूहिल खुदूस जिब्रील अमीन से उनकी मदद की गई। वलौ शा अल्लाह मक्ततल्लज़ीन मिन बादी मा जाअतहुल बय्यिनात, इतनी वाज़ह दलीलें होने के बाद अगर अल्लाह चाहते तो सबको, अल्लाह के तो इख्तियार में है, अल्लाह चाहते तो सबको एक उम्मत पैदा कर देते, वो आपस में लड़ते नहीं फिर, झगड़ते नहीं, एक पर मुजतमा कर देते। मगर अल्लाह ताला ने, यहाँ इम्तहान ही क्या होगा फिर, जब ज़बरदस्ती किसी को मुसलमान बना दिया जाएगा और सबको एक कर दिया जाएगा तो इम्तहान क्या होगा। तुम्हें तो यहाँ इम्तहान के लिए भेजा है कि तुम्हें जो इख्तियार दिया है उसका इख्तियार का हिदायत के लिए तुम खुली खुली निशानियाँ तुम्हारे सामने आ गई, हक और बातिल वाजे हो गया, फिर भी तुम नहीं मानते हो तो तुम्हारा इम्तहान है यहाँ पर। इसलिए अल्लाह ने तुम्हें मिन बाद मा जाअल बय्यिनात वलकिन इख्तलफू फमिनहुम मन आमना वमिनहुम कफर, कुछ लोग ईमान ले आए, नबियों की सारी निशानियाँ देखी उसको मान लिया, और कुछ लोगों ने कुफ्र किया। वलौ शा अल्लाह मक्ततलू वलकिन अल्लाह यफअलु मा युरीद, अल्लाह जो चाहता है करता है। अल्लाह के, अल्लाह ने का इरादा यही है कि इंसान को एक टांग उठाने का, इंसान को महज मजबूर महज नहीं बनाया, इंसान को मुख्तार भी बनाया, मजबूर भी। हज़रत उमर अली करीम करम अल्लाह वज रज़ियल्लाहु ताला फरमाया करते थे कि किसी ने उनसे पूछा गया कि इंसान को मुख्तार बनाया इंसान को मजबूर बनाया, यानी वो मजबूर है या उसे इख्तियार भी है, तो हज़रत अली करम अल्लाह वज ने कहा कि एक टांग उठाओ, एक टांग उठा दी, कहा दूसरी उठाओ, कि नहीं नहीं उठाए, कि पहली टांग उठाने का इख्तियार है, आदमी को चाहत का इरादे और नियत का इख्तियार दिया गया है, और जैसा इरादा करता है अल्लाह ताला फैसला करते हैं। वल्लाहु यहदी मन यशाउ इला सिरातिल मुस्तकीम, जो चाहता है हिदायत अल्लाह उसे हिदायत सिरातिल मुस्तकीम की हिदायत अता फरमाते हैं। तो चाहत का इंसान को इख्तियार दिया गया है, तो अल्लाह ने अपनी चाहत इस लिए फैसला किया कि इंसान की चाहत पर फैसला करके इम्तहान हो, इंसान को मजबूर मुकम्मल मजबूर महज ना बनाया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकदीर और तदबीर पर एक बहुत ही बेहतरीन फरमान ऐसा हमारे लिए रहनुमा बताया, आपने फरमाया कि काम के इब्तदा में तदबीर को और काम की इंतहा में तकदीर को कारगर जानो। काम शुरू करो तो ये कोशिश करो जैसा मैं करूँगा वैसे अल्लाह फैसला करेंगे, मैं मेहनत करूँगा अल्लाह मदद करेंगे, मैं अच्छा काम करूंगा अल्लाह मेरे साथ ताउन करेंगे, मैं नहमत का मामला फरमाएंगे। और जब नतीजा हो जाए तो अगर अच्छा हो जाए तो ये ना सोचे कि मेरी करने की वजह से हो गया, अल्लाह ने अपने फर्ज से फरमा दिया, तकदीर में यही था। और अगर कुछ हो जाए तो उस पर सब्र करें कि अल्लाह ने लिखा ही ऐसा था, अल्लाह के यहाँ से था, मेरा इख्तियार में था ही नहीं। तो ये ऐसा बेहतरीन ज़रूरी उसूल है, काम की इब्तदा में तदबीर को और काम के नतीजे पर तकदीर को कारगर जानो। फिर आगे अब इन्फाक पर एक आयत आ गई यहाँ पर, ये जो है चूँकि दो चीज़ें हैं, जान की मोहब्बत और माल की मोहब्बत, यही इंसान को उसको हर चीज़ से बिगाड़ती हैं, सारी बिगाड़ती हैं। तो जिहाद बिन माल और जिहाद बिन नफ्स, जान के साथ क़िताल, जिहाद में जाना, ये जो है जान की मोहब्बत को का इलाज है, और इन्फाक फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में खर्च करना माल की मोहब्बत का इलाज है। इसलिए फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू अन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, ए ईमान वालों, ए वो लोगों जिन्होंने हमसे सुलह हमारे से दोस्ती की है हमारी बात मानी है, सुनो, अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें दिया उसमें से खर्च करो। ये भी कह दिया हमारा दिया हुआ तो है, तुम्हारा थोड़ी है, तुम्हारा माल थोड़ी है, अब हमारे दिया, मिम्मा रज़क़नाकुम, तुम्हें दिया हमने दिया, देने वाले हम हैं, तो उसमें से खर्च करो। मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुल्ला बैउन फीही वला खुल्लतुन वला शफा, उस दिन से पहले जिस दिन ना कोई खरीदो फरोख्त काम होगा, वहाँ कुछ नहीं कर सकते, वहाँ तुम्हारा माल बढ़ ही नहीं सकता, वहाँ कोई चीज़ काम नहीं आएगी। वला खुल्ला व ना कोई दोस्ती, सारे दोस्त अले अखिल्ला यमीज़िन बादुम लिबादिन अदू इल्ल मुत्तकी, हर सब दुश्मन हो जाएंगे आपस में, एक दूसरे को पहचानना मुश्किल कर देगा, ये मुझसे कोई हक ना मांगने लगे, थोड़ी सी तो नेकियाँ इनमें से भी ले ली तो मैं तो पहले ही फंसा हुआ हूँ और फंस जाऊँगा। वला शफा, और कोई शफात भी अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर नहीं चलेगी, किसी सिफारशी की नहीं चलेगी। वल काफिरून हुमुज़्ज़ालिमून, और इनकार करने वाले जो लोग, इन्फाक से इनकार करने वाले, अल्लाह के हुक्म जो बदले गए हैं उनसे इनकार करने वाले हैं, काफिर बिल अकीदा नहीं कफर बिल आमाल करने वाले हैं, यानी अल्लाह ने जिन चीज़ों के करने का हुक्म किया उससे दूर रहने वाले हैं, उसको नहीं मानने वाले हैं, वही लोग हैं ज़ालिम, बेमहल हैं ये लोग। अल्लाह की बात माननी चाहिए, अल्लाह देने वाले हैं, अल्लाह तुम्हारी खैरखाई के लिए कह रहे हैं, अल्लाह तुम्हारे रब हैं, उन्हीं की बात नहीं मानोगे।
तो वलकाफिरूना हुम ज़ालिमून। अब ये आयतुल कुर्सी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़े फ़ज़ाइल हदीस में आए हैं। आपने फरमाया ये तमाम कुरानी आयात की सरदार है, सैयदा आयतुल कुरान फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुरान की आयतों में सरदार है, उसके पढ़ने की बड़ी फजीलत हदीस में आई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक रिवायत ऐसी प्यारी फजीलत है इसमें कि जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा, पढ़ने वाला आयतुल कुर्सी एक बार पढ़ लेगा, उसे मौत के इंतज़ार के अलावा जन्नत से जाने से कोई चीज़ नहीं रोक सकती। यानी बस मौत हुई और जन्नत में जाएगा। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि हमेशा एक मरतबा हर नमाज के बाद और फजर और मगरिब के बाद तीन मरतबा आयतुल कुर्सी बिल इल्तज़ाम पढ़ते थे, पाबंदी के साथ आप इसकी तिलावत फरमाते थे। ऐसा आया इसकी जो है बड़ी फजीलत, जिस घर में पढ़ी जाएगी उसमें जिन्ना, तो बहुत सी रिवायतें इस सिलसिले में मिलती हैं। एक सहाबी कहते हैं कि मेरे घर में से खजूरें जो है चोरी हुआ करती थी, तो मैंने देखा कि एक आदमी है वो आया हुआ है, वो अजीब सा, मैंने उसका हाथ पकड़ा तो देखा जैसे कुत्ते के हाथ हैं, उस पर बाल हैं। पूछा तू कौन है? कि मैं जिन हूँ। अच्छा तू जिन है तो क्या है तू, जिनों में जिन के बाल ऐसे होते हैं कि हाँ मैं जिनों में सबसे कवि जिन हूँ, तो फिर ये क्यों चोरी कर रहा है तू मेरी खजूर है? कि तुम्हें सदक़े का बहुत शौक़ है, मैं समझा तुम मेरा भी हिस्सा हो जाए उसमें। कहने की अच्छा तो फिर ले तू ये, मैं कहूँगा। उसने जो है पकड़ा और कहा कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहूँगा, हज़रत मोहम्मद सल्लम से, मुझी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, तू मुझे छोड़ दे, मैं तुझे एक ऐसी बात बताऊँगा, ऐसी चीज़ सिखाऊँगा जो जिससे बेहतर कोई चीज़ तुम्हारे लिए तोहफा होगी, याद करोगे। तो कि अच्छा बता क्या है? कि पहले छोड़ दे, नहीं पहले सिखा। उसने कहा छोड़ दे। नहीं, अच्छा सीख सुन, कि जो शख्स आयतुल कुर्सी पढ़ता है उसके घर में कोई जिन शैतान कोई खतरा कोई शर नहीं कर सकता। आयतुल कुर्सी एक आयत है और इसमें ये बहुत इसके जो है आयतुल कुर्सी के फजाइल हैं, और इसमें असल में ये जो है अल्लाह ताला की सिफात और अल्लाह ताला की तौहीद पर एक बहुत कामिल आयत। जिस तरह पिछली आयत चल रही थी आयतुल बिर नेकियाँ लैसल बिर अंतुअलूकूँ, और उसमें तो उसकी तफसील थी पूरी, और अब तक ये अहकाम चले आ रहे हैं उसी की तफसील, वह आयतुल बिर की आ रही है। और उसका खुलासा उलमा ने कहा है कि सूरतुल अज़र है। आयतुल बिर एक आयत है लेकिन बड़ी आयत है, इसमें से सूरह अज़र जैसी कई आयतें सूरतें निकल सकती हैं, लेकिन सूरह अज़र जो है वो खुलासा है पूरा। इसलिए बाद उलमा ने कहा कि अगर कुछ भी नाजिल ना होता कुरान मजीद में सूरह अज़र काफ़ी थी। इस तरह ये अल्लाह ताला की सिफात और अल्लाह ताला की तौहीद पर एक मुकम्मल आयत है, और इसका खुलासा है सूरह इखलास। सूरह इखलास जो है कुल वल्लाह वो इसका खुलासा है, इसका खुलासा है। वो अगरचे सूरत है या आयत है, लेकिन ये आयत इतनी बड़ी है कि चार जो है कुल वल्लाह इसमें आ जाएंगी। इसमें अल्लाह ताला की 10 जुमले हैं इसमें, जिसमें अल्लाह ताला की सिफात और तौहीद का जिक्र किया। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू, वो अल्लाह है जिसके सिवा कोई इबादत के लायक, अल्लाह है जिसके सिवा कोई इबादत के, सिर्फ एक ज़ात वही है जिसके इबादत के लायक, इलाह कहलाने के लायक, बंदगी के लायक उसके अलावा कोई ज़ात नहीं है। अल्लाह ला इलाहा अल हय्युल क़य्यूम, वो जिंदा है, अपने आप से जिंदा है, उसे किसी ज़िंदगी नहीं दी, वो हमेशा से जिंदा है, वो ज़िंदगी देने वाला है और ज़िंदा खुद अपनी ज़ात से हई है। वह क़य्यूम और कायम है वो, क़य्यूम के माने कायम है, वो हमेशा उसकी जो है जो है ना कायम कहते हैं, कवाम कहते हैं खड़े होने वाले को, यानी वो अपनी ज़ात से कायम है, वो उसको किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं और हमेशा जो है अल्हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुदुहु सिनतुन वला नौम, उसको नहीं पकड़ती उसको नहीं छूती कभी ऊँग, ना उसे ऊँग लगती है ना नींद, यानी कभी सुस्ती है चुस्त वो भी नहीं आती उसे, गफलत भी नहीं होती। ऊँग से मतलब है कि गफलत नहीं होती, पूरे कायनात के निज़ाम को वो खुद संभाले हुए हैं अल्लाह की ज़ात आली, हर वक्त वो करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में मुफस्सिरीन ने एक रिवायत नकल की है कि वो जो है फरिश्तों से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अल्लाह ताला के सोते भी हैं, अल्लाह ताला ने कहा कि देखो तुम ऐसा करो, फरिश्तों को कहा कि इन्हें 3 दिन तक जगाओ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 3 दिन तक जगाए रखा, जब सोएं जब भी उठा दें, सोए उठा दें,
फिर दो बोतलें दी उन्हें कि देखो ये हम हाथ में पकड़े रखना, टूटने ना पाए, हाथ में से छूटने ना पाए। अब तीन दिन के जागे हुए थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, बार बार नींद आती थी, उन्हें जगाते थे, फिर होता था, हत्ता कि वो दोनों बोतलें गिर गईं और गिर के टूट गईं। कहा कि तुमसे दो बोतलें अगर तुम सो जरा सी देर सो गए तो टूट गई, कायनात को चलाए हुए है तो पूरा निज़ाम कैसे चलेगा। यकीनन आप देखते हैं अल्लाह की ज़ात आली ऐसी है कि छोटे से छोटे, बड़े से बड़े काम पूरी कायनात के, पूरी कायनात, सिर्फ ज़मीन और आसमान के कायनात, सारे मखलूक के खुद अल्लाह ताला निगरानी करते। कैसी शान है, मखलूक पर तदब्बुर करेगा आदमी तो तफक्करू फी खल्क़ समावाती वल अर्द, छोटी सी चींटी को जो कुछ पूरा सिस्टम बताते हैं। एक मक्खी उड़ती है, अल्लाह माल की मक्खी के बारे में अल्लाह के कुरान ने कहा है कि अल्लाह ताला ने मक्खी को ये जो है वही की, वह रब गैरन्नार यानी तकजी मिन अल्जिबाल बियूतन व मिन अशार सुमर कुली मिन कुल सबरात फसलों की सब सुबुल रब्बी कज़ला, और हम उसे उसका रास्ता सुझाते हैं, हम उसे उसे इस्तमरार है कि सुझाते रहते हैं, हम उसी की निगरानी करते हैं पूरे रास्ते की। तो जिस रास्ते से मक्खी आती है, छोटी सी मक्खी है, उसका ज़रा सा सर है, उसी में रडार है उसकी, उसी को जिस रास्ते से मक्खी जाती है शहद लेने के लिए फूलों पर, उसी रास्ते से वापस आती है, दूसरे रास्ते से कभी नहीं आती हो, ये माहिरीन ने देख लिया। और अपने छत्ते में भी सिर्फ उसी रोज़न से घुसती है जिस रोज़न से निकली है, दूसरे रोज़न से कभी आज तक किसी मक्खी को निकलते हुए नहीं देखा। बहुत से साइंसदानों ने इस पर तहकीक कर ली, कैसे एक साइंसदान फ्रांस के सिर्फ इसी पर मुसलमान हुए कि उन्होंने जो है वो वहाँ से मक्खी कुरान की आयत पढ़ी तो कुछ मक्खियाँ उसने शहद की लीं और उनको रंग लिया एक पक्के रंग से, और उनको जहाज़ में अपने साथ ले गए, अमेरिका सफ़र था तो अमेरिका में जाकर छोड़ दी उन्होंने चार मक्खियाँ या पाँच मक्खियाँ, और फिर जब वापस आए चंद दिनों के बाद तो उन्होंने अपने छत्ते में उन मक्खियों को देखा। हम अपना घर भूल जाते हैं रात को, रात का वक्त होता है तो दरवाज़ा और गली भूल जाता है आदमी, आगे निकल जाता है, कई दफ़ा होता है ऐसा होता है, छोटी सी मक्खी हज़ारों मील चलकर भी फिर उसी तरह आ जाती। परिंदे परिंदे हैं वो चल रहे सब, चींटी है जहाँ वो है उसको, और ये सारी निगरानी अल्लाह करते हैं। हमारा दिल धड़क रहा है हर जो है उसमें 24 घंटे में आदमी का दिल कितनी मरतबा धड़कता है, और फिर वो कितना खून वो जो है 50 साल की उम्र में बहरा हिंद, हमारा जो हिंद ओशियन है इसमें जितना पानी है इतने खून को पंप कर देता है 50 साल में, और हर धड़कन की अल्लाह खुद निगरानी करते हैं। एटम के चारों तरफ प्रोटॉन न्यूट्रॉन घूम रहे हैं तो उन घूमने की एक सेल के अंदर इतनी चीज़ें सब, अभी एक थे उन्हें इस्लाम किया एक पैथोलॉजी के साइंटिस्ट थे तो उन्होंने कहा कि मैं खून के ज़र्रात में, कुरान ने कहा सनरीम आयात नाफिल आफाक वफ़ी अनफसिम हत्ता यतबय्यन अन लहु अन्नहु अल्हक़, मैं करीब तुम्हारी अंदर जिस्म में तुम्हारी ज़ात में और आफाक में ऐसी निशानियाँ दिखाएंगे तो तुम पहचान लोगे कि वह। उन्होंने कहा कि अब तक जो खून के ज़र्रात की जांच होती है, खून की जांच होती है बीमारियों के सिलसिले में, वो 10,000 जांचें अभी तक तहकीक हो चुकी हैं, 10,000 जांचें ब्लड की जो है वो इन्वेस्टिगेशन तय हो गई। जांचें जब इतनी हैं तो उसके अंदर चीज़ें कितनी होंगी खून के अंदर, वो बनाने वाला जो हर वक्त निगरानी रखते हैं, बीमारी हुई तो ये बदल दिया, ये हुआ तो ये बदल दिया, जो बदल के पता लगता है वो क्या है, वो सब निगरानी रखते हैं। ला ताखुज़ु सिनतु वला नौम, एक मिनट किसी चीज़ से गाफिल नहीं। आँख कैसे देख रही है, पलके हम झपक रहे हैं, हम सोच रहे हैं ऐसे ही हो रहा है, पेशाब आता है तो मसल्स होती हैं, मक्खी किसी चीज़ ने काट लिया, कांटा लग गया तो हम जो ये हाथ यूँ ले गए, सर घुजाया, जमाई आई तो हाथ पर रखा, ये सब अल्लाह ताला सारी मसल्स को और उनकी सेल्स को और टिश्यूज़ को सबकी निगरानी अल्लाह फरमाते हैं। ला ताखुज़ु सिनतु वला नौम, ना नींद आती है ना ऊँग आती है, वैसे अल्लाह है। लहू माफ़ी समावाद माफर ज़मीन आसमान में जो कुछ है उसी का है, उन्हीं के इख्तियार में, अल्लाह ही क्या इख्तियार में जो कुछ है। मंजल लजी यशफा इंदहु इल्ला बिइज़्निक, कौन है जो शफात करे उसके हुक्म के बगैर, उसकी ज़ात कोई छोटी मोटी सरकार थोड़ा ही है वो कि जो चाहे जो कर दे, जिसको वो हुक्म दें और जिसको वो इजाज़त देंगे शफात उसे मिलेगी। सिर्फ ये जो शफात का मसला है, अल्लाह ताला जब मैदान महशर में सब होगा तो जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में पड़ जाएंगे, जब देखेंगे मैदान में शर्मा होगा तो सजदे में पड़ जाएंगे, जब बहुत देर तक अल्लाह की बड़ाई और हमद ऐसी बयान करेंगे वो मकाम महमूद होगा तो अल्लाह ताला इजाज़त देंगे हमारे महबूब सर उठाइए बताइए जो आप कहेंगे वो आपकी सिफारिश कबूल की जाएगी, तो फिर आप सिफारिश करें।
यानी अल्लाह के नबी भी जब शफात करेंगे, जब अल्लाह का हुक्म हो जाएगा, जो है मंजर लजी यशफा या बही नई दी हूँ माँ खलफा हूँ, वो जानते हैं पीछे को भी, बाद वाले को भी, तुम्हारे आगे क्या है, जो आने वाला क्या है, जो पीछे है उसको भी जानते हैं, जो गुजर गया उसको भी जानते हैं, जो आने वाला है उसको भी जानते हैं, सबको जा बही नई दी माँ खलफा हूँ वला यहीतू नबिशई मिन इल्मी इल्ला बिमा शा, और कोई चीज़ उसका उसके इल्म का अहाता नहीं कर सकता कोई मगर जिस जितना अल्लाह चाहे। उसका इल्म भी बेनिहायत है, उसका कोई अहाता नहीं कर सकता मगर अल्लाह जितना इल्म दे दे जिसको दे, अपना इल्म जिसको दे दे जितना दे दिया है जिसको उतना इल्म मिलेगा, अल्लाह के इल्म का अहाता भी नहीं कर सकता। वसीअ कुर्सी समावत वल अर्द, और उसकी बादशाहत कुर्सी, कुर्सी के बारे में हमारे उलमा वो कहते हैं कि भाई ये दोनों बातें हैं, यहाँ पर भी मुराद की दोनों, जहाँ इस तरह के अल्फाज इख्तियार किए जा सकते हैं, यानी अल्लाह की हुकूमत है, अल्लाह की बादशाहत है, अल्लाह की का इख्तियार चलता है ज़मीन व आसमान में सब कुछ उसके अंदर। वसी कुर्सी, वसी है अल्लाह की, और हदीस में भी है कि वह जो है कुर्सी और अर्श की जो है उनके बारे में आया है कि अल्लाह के अर्श के मुकाबले में कुर्सी की ऐसी हैसियत है जैसे जो है वो एक बहुत बड़े मैदान में एक अंगूठी डाल दी जाए, एक हल्का डाल दिया जाए, इतना वसीअ कुर्सी उस समावात वला, तो बहुत वसी आसमान और ज़मीन के मुकाबले में जो है कुर्सी के मुकाबले में पूरे आसमान और ज़मीन की हैसियत ऐसी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत मुफस्सरीन ने नकल की है, नबी का फरमान कि ज़मीन और आसमान, इतनी बड़ी आसमान और इतनी बड़ी ज़मीन है लेकिन अल्लाह की कुर्सी के मुकाबले में इन आसमान और ज़मीन की ऐसी हैसियत है जैसे एक बड़े मैदान में एक अंगूठा एक छल्ला डाल दिया जाए, और अर्श के मुकाबले में कुर्सी की ऐसी हैसियत है जैसे एक बड़े मैदान में छल्ला डाल दिया जाए, अल्लाह की कुर्सी, लेकिन वो उसकी शायन निशान है, हमारी सोच हमारी फिक्र के अल्लाह की कोई चीज़ ना अल्लाह की ज़ात ना अल्लाह की सिफात का हम इमेजिन नहीं कर सकते, तसव्वुर नहीं कर सकते। हद तखय्युल, ये जो आलम मुजफ्फर नगरी एक शायर थे, बड़ी प्यारा शेर कहा उन्होंने, हद तखय्युल की उस हाथों से अगर खुदा मावरा नहीं है, यानी हमारे ख्याल हमारे तसव्वुर से हम कुछ भी करेंगे, अल्लाह मियाँ ऐसे खूबसूरत हैं तो खूबसूरती का एक तसव्वुर ही बना सकते हैं, उस तसव्वुर से बहुत बाला, अल्लाह ताला बहुत बड़े हैं, हम बड़ाई का एक तसव्वुर अपनी महदूद अकल के मुताबिक कर सकते हैं लेकिन अल्लाह उस हुदूद से बहुत मावरा है। हदे तखय्युल की वो सतों से अगर खुदा मावरा नहीं है तो है वो तख्लीक ज़हन इंसान, कसम खुदा की खुदा नहीं है, वो इंसान के जहन का एक खाका है, एक इमेज है उसकी, एक तसव्वुर है, बस इतना ही हो सकता है। अल्लाह तो अल्लाह की कुर्सी भी हमारे ख्याल ख्याल में नहीं, हमारी कुर्सी की तरह नहीं हो कि हम सोचे कि चार पाए हैं और उस पर कोई बैठ गया है तो ऐसे अल्लाह भी बैठे हुए होंगे, अल्लाह की शान उससे बरी है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, अल्लाह ताला को इनकी निगहबानी से ज़रा भी थका ज़रा बोझ नहीं होता, तमाम चीज़ों ज़मीन व आसमान की निगहबानी से अल्लाह की ज़ात ये भी इससे भी बरी है कि वो थक जाए या बोझ समझे या ताब महसूस करे, बहुत दिन हो गए इतने दिन हो गए कि एक चीज़ की मैं ही निगरानी कर रहा हूँ, हम अपने तसव्वुर से सोचते हैं अल्लाह की ज़ात। वहुवल अलीयुल अज़ीम, वो बहुत बहुत उसकी शान बड़ी आली है, वो बड़े अजमत वाले हैं, बड़ी शान वाले हैं, बड़ी अजमत वाले हैं, ये आयत कुर्सी है, इसके पढ़ने के बड़े फ़ज़ाइल हैं और ज़रूर इससे ज़्यादा और क्या फजीलत हो सकती है, कितनी बड़ी फजीलत है, ये एक फजीलत ऐसी है जिसकी वजह से कभी इसे तर्क नहीं करना चाहिए। जो है सबसे बड़ी तो फजीलत यह है कि अल्लाह के नबी की आदत शरीफा ये थी, नबी से मोहब्बत करने वाले की शान ये है कि वो नबी की सुन्नत पर मर मिटे, अल्लाह के नबी कभी आयतुल कुर्सी कज़ा नहीं करते थे, फिर इतनी बड़ी फजीलत है, जो शख्स नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है मौत के इंतज़ार के अलावा उसे जन्नत से कोई चीज़ रोक नहीं सकती, यानी मतलब मौत मिलते ही एकदम जन्नत में चला जाएगा वो। फिर आगे फरमाया, ला इकराह फिद दीन, दीन में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, कद तबैना रुश्द मिनल गय, ज़बरदस्ती किसी कुरान ने साफ साफ कहा, जो कहते हैं ना कत्ल तलवार के उससे मुसलमान कर लिया है कर लिया, इस्लाम में बिल्कुल गुंजाइश नहीं किसी, ये जो जिहाद है जिहाद भी किसी को मुसलमान करने के लिए नहीं है, बिल्कुल कभी जहन में हो गए वो कद जाके तलवार जलाएंगे मुसलमान हो जाए, ये नहीं, दावत पेश करेंगे लेकिन मुसलमान होने की ज़बरदस्ती नहीं है,
किसी को नहीं ज़बरदस्ती मुसलमान बनाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने एक बूढ़ी औरत नसरानी ईसाई औरत थी उसे बुलाया और बुला के कहा कि माँ तुम जो है इस्लाम कबूल कर लो निजात पा जाओगी। अब मैं बुढ़ापे में मेरी कब्र बिल्कुल कब्र में टांग टंग रहे और बिल्कुल मैं चली जा रही हूँ, सारी ज़िंदगी मैं नसरानियत पर रही तो मैं कैसे अब मुसलमान होंगी, इस वक्त कैसा अच्छा लगेगा। अल्लाह की हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाए ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं। किसी को मुसलमान करना ज़बरदस्ती धमकाकर डराकर बिल्कुल हराम है, नाजायज़ है, किसी तरह इस्लाम में गुंजाइश नहीं। ये जो जिहाद जो है असल में निज़ाम जो है, ये बात समझ लेनी चाहिए कि निज़ाम अल्लाह के अलावा गैर की हुकूम कानून का जो नाइंसाफ़ी पर मबनी हो इस्लाम पसंद नहीं करता, उसके लिए कोशिश करना मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है। अगर मरकजियत है और अमारत है तो उस निज़ाम को कायम करना है, अगर नहीं है तो निज़ामत और मरकजियत के लिए कोशिश करने की यानी तैयारी करना, उसके लिए कोशिश करना ये ज़रूरी है। जो शख्स इसको भी कोशिश बातिल निज़ाम को अंदर से कबूल कर ले, जुल्म के निज़ाम को, गैरुल्लाह की हुकूमत हो रही है, गैरुल्लाह के कानून चल रहा है, जुल्म चल रहा है, नाइंसाफ़ी चल रही है, उसको अंदर से तस्लीम कर लिया और उसके दिल में तमन्ना और हसरत और अंदर से कुछ तो अपनी विसात पर वो कोशिश भी नहीं है तो उस शख्स के ईमान का ख़तरा है। कद तबैयना रुश्दु मिनल गाय, तय हो गया है रुश्द भी, सीधा रास्ता भी और टेढ़ा रास्ता भी तय कर दिया है, सब सामने साफ साफ कुरान ने वाजा कर दिया, वाजे कर दिया। फमन यकफुर बित्तागूत वयूमिन बिल्लाह, कुरान इस्लाम का इम्तियाज यही है, ला इलाहा इल्लल्लाह बाद में, पहले ला इलाहा है, गैरुल्लाह की नफ़ी। फमन यकफुर बित्तागूत, और जिसने इनकार किया तागूत का, तुगयानी करने वाले, तगा और बगा दो बरा मुतवाजी ना वो हैं, माना बगावत कहते हैं ना, बगावत और तगा तुगयानी। नदी जो है दरिया में जब जल रहा है तुगयानी आ गई, यानी अपनी हदूद से बाहर निकल गया, जो हदूद तय थे अब हम बंदे थे और खुदाई चलाने लगे, हमारी जिम्मेदारी हम इस लायक नहीं थे कि अपना कानून चलाएं, हमने अल्लाह के कानून के मुकाबले में अपनी कानून चलाए, तो ये सब जो अल्लाह के मुकाबले में टकराने वाले सब तुगयानी तागूत हैं, शैतान हैं। फमई अकफुर भी तागूत, तागूत शैतान को भी कहते हैं, और जिसने इनकार किया तागूत का, वयूमिन बिल्लाह और अल्लाह के पर ईमान लाया, फ़कदम सकबिल और वतिलवस्का, उसने मजबूत कड़ा पकड़ लिया जन्नत में जाने का, उसे वो रास्ता मिल गया ऊपर, अल्लाह ताला लिफ्ट कर लेंगे। जिसने ये कर लिया कि तागूत का इनकार कर दिया और अल्लाह पर ईमान लाया, लन फिसाम अला, यह हरगिज़ हरगिज़ टूटने वाला नहीं, ऐसा मजबूत किला है जो ईमान ले आया अल्लाह पर गैरुल्लाह के इनकार के साथ, पहले गैरुल्लाह का इनकार किया भी ईमान लाया तो उसने मजबूत पकड़ लिया। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह ताला सुनने वाले हैं और जानने वाले हैं। आगे इरशाद फरमाए अल्लाह वलीउल लजीना आमनू, अल्लाह ताला है वली, दोस्त है ईमान वालों का अल्लाह ताला, अला इन्ना औलिया ले, दो तरफा दोस्ती है, ईमान वाले भी अल्लाह के दोस्त हैं, अल्लाह वलीउल लजीना आमनू, अल्लाह वली है, दोस्त हैं अल्लाह ताला, दोस्त हैं, निगहबान हैं अहले ईमान के। युख्रिजुकुम मिन ज़ुलुमाति इलन नूर, जो निकालते हैं ज़ुलुमात से अपने बंदों को, ईमान वालों को, जो उन पर ईमान लाते हैं, अल्लाह से मामला तय करते हैं, अल्लाह के हो जाते हैं गैरुल्लाह को छोड़कर। युख्रिजुहुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर, कुरान मजीद में जहाँ भी जिक्र किया गया है ज़ुलुमात ज़िक्र, अंधेरे और नूर को वाहिद सिर्फ एक इस्लाम है नूर, मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाह की दोस्ती का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि वो अपने दोस्तों को, ईमान वालों को मुसलसल अंधेरों से, कुफ्र के अंधेरों से, शिर्क के अंधेरों से, नाफरमानी के अंधेरों से, गुमराही के अंधेरों से, मायूसी के अंधेरों से, यास के अंधेरों से जो है ना निकाल कर इस्लाम के नूर की तरफ, अल्लाह के ताल्लुक के नूर की तरफ निकालते रहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह वली है, वली है। मुझे ये वाकया याद आया कि हम लोग एक मरतबा कानपुर गए थे तो एक डॉक्टर साहब हमारे दोस्त हैं, वहाँ पर दावत का काम करते हैं, तो वहाँ कुछ एक दो लोग थे जो ईमान कबूल करना चाहते थे, कुछ लोग ना मुस्लिम भी थे बेचारे, इस्लाम कबूल किया था, वो मिलने आने जाते थे। तो उन्होंने अपने एक साथी थे जो डॉक्टर थे, सर्जन थे बड़े, उनको भी बुला लिया। तो अब मैंने थोड़ी सी बात करके कलमा पढ़ाने की बात की तो वो बैठे हुए थे, डॉक्टर साहब अभी उनसे बात नहीं हुई थी, मैंने कहा डॉक्टर साहब समझना समझाना तो हो ही जाएगा, अल्लाह ताला ने भेजा है तो मार्गदर्शन कर रहे हैं वो आपको, तो आप भी पढ़ लीजिए कलमा। तो उन्होंने भी पढ़ लिया कलमा। पढ़ने के बाद मैंने उनसे ये कहा कि अब इसको पढ़ना है समझना है, दो बातें हैं, एक तो ये कि सारे गुनाहों से तौबा की है तो कुफ्र शिर्क बड़े गुनाह हैं, उसकी थोड़ी सी वजाहत की।
दूसरी बात यह है कि इस यकीन के साथ ईमान लाए कि अल्लाह जो है निजात नहीं है ईमान के बगैर, तो ये ईमान मोतबर है आपका भी मेरा भी। अगर ये नहीं है कि ईमान के बग़ैर भी मुक्ति मिल सकती है निजात मिल सकती है, तो न ईमान आपका मोतबर न मेरा मोतबर है। जब ये बात है कि ईमान के बग़ैर हमाशा की जहन्नम है, तो वो माँ जिसने पाला पेट में रखा दूध पिलाया वो जहन्नम में जाए और आप जन्नत में जाए, तो इतनी इंसानियत भी नहीं। मुसलमानी क्या है? अब कोशिश करना है, उन तक पहुँचाना है और सीखना है, अल्लाह से ताल्लुक़ पैदा पढ़ना है जानना है। फिर ये है कि इसे असल ये दुनिया में भी जो ईमान पर न रहे वो कुत्ते से भी गया गुजरा है। ये कुत्ता भी एक ही मालिक के दर पर पड़ा रहता है, इधर उधर नहीं भटकता, कभी इधर जाए कभी उधर। वो इंसान क्या है जो दर दर झुके? लेकिन असल ज़रूरत मौत के बाद पड़ेगी, तो मौत तक इस पर जमना है। फ्लाइट के लिए टिकट ख़रीदा तो फ्लाइट तक उसे रखना पड़ेगा, फ्लाइट से पहले खो देंगे किसी काम का नहीं। ट्रेन से पहले खो देंगे तो आप कहते रहें कि मेरे पास तो फर्स्ट क्लास का टिकट था, हरगिज़ काम नहीं आएगा। तो इस पर वहाँ तक जमना है, पढ़ना है। ठीक, कह के आगे हम लोगों को बिहार सफ़र था, बिहार से वापस फिर कानपुर आना था, दोपहर का खाना खाना था एक साहब के यहाँ, तो डॉक्टर साहब आ गए। उन्होंने तीन दिन में इतना पढ़ा, इतना कहने लगे भाई मैं तो इंटरनेट पर इस्लाम को पढ़ता रहा समझता रहा पढ़ता रहा समझता रहा। फिर मुझसे कहने लगे कि अल्लाह का जिक्र करना है, जिक्र करने से अल्लाह के कुरान ने कहा है कि जिक्र करेंगे तो जो है ईमान बढ़ेगा, अल्लाह को याद करेंगे तो ईमान बढ़ेगा। तो मैं जिक्र करना है तो किस नाम से जिक्र करना चाहिए? अल्लाह के तो बहुत अच्छे अच्छे नाम हैं, वो नामों पर भी उन्होंने रिसर्च कर रखी थी। मैंने कहा ऐसा है, देखिए किसी बादशाह या किसी बड़े किसी वजीर किसी मंत्री के पास जाता है आदमी, तो जो अपनी ज़रूरत पूरी करनी होती है उसी से तारीफ़ करता है। अगर आपको मकान बनवाना है अपना किसी मंत्री से, तो आप जाकर कहते हैं आप मंत्री जी या वजीर साहब आपने तो कितने बेघरों का घर बना दिया, फलां की झोपड़ी थी उसका पक्का बना दिया, उसका कर दिया। आपको अगर मेडिकल असिस्टेंस चाहिए तो आप कहेंगे वो कितने मरीजों का इलाज कराया, बेचारे दुखियारों के सदा हैं। आपको अगर बच्चों की तालीम चाहिए तो आप कहेंगे कि कहाँ कहाँ अपने स्कूल कायम कर दिए। तो जो मदद चाहिए उसी से तारीफ़ करेंगे। हाँ मेरे जहन में तो ये बात आई है कि अल्लाह का एक नाम है वली, और वली के मायने दोस्त के हैं। तो सबसे बड़ा मसला जो है वह आखरत का मसला है, मैदान महशर का। इसीलिए तो ईमान लाए हैं हम, मैदान महशर का मसला है। तो अगर वहाँ जो है जज दोस्त हो हिसाब लेने वाला, तो फिर ऐसे निकाल देगा ना बराबर में। तो मैंने तो वली से याद करना शुरू कर दिया वली। मैंने कहा मुझे इतना रश्क आया उन पर कि तीन दिन के मुसलमान किस मकाम पर पहुंच गया ईमान। एक तो उसका ये बात, ये यकीन खुद बहुत बड़ी बात थी कि मेरा सबसे बड़ा मसला महशर का मसला है, और बिलाशुबा आदमी का मसला यौम जजाई का मसला है सारा। और वहाँ से अल्लाह से दोस्ती हो जाएगी तो अल्लाह ताला मुझे नरमी से और अच्छी तरह से निकाल देंगे। तो अल्लाह वलीयुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह वली है, अल्लाह दोस्त है ईमान वालों के। युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमात इलन्नूर, जिनको अंधेरों से निकालते हैं रोशनी की तरफ। वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउत्तागूत, और जिन लोगों ने इनकार कर दिया है वो उनके उनका दोस्त है शैतान तागूत। युख्रिजूनहुम मिनन्नूर इलज़ुलुमात, उनको नूर से जुलमात की तरफ धकेलता है, निकालता है बजाय रोशनी में लाने के अंधेरों में। अंधेरों में भटक रहे हैं वो, शैतान तो हमेशा अंधेरों में भटकाता है, उसे हक तो है ही नहीं किसी के पास। उलाए कसा उन्नारी उफिया खालिदून, फिर उसके नतीजे में ये लोग जहन्नम में जाएंगे और हमेशा जहन्नम में रहेंगे। अल्लाह ताला तौफीक दे हमें कि हम अल्लाह की विलायत हासिल करने की कोशिश करें, अल्लाह से ताल्लुक़ हासिल करें, और फिर हम लोग उन लोगों में शामिल हों जिनको अल्लाह ताला ज़ुलुमात से रोशनी की तरफ निकालता है, ना कि हम लोग शैतान का इनकार करने वाले और अल्लाह पर ईमान करने वाले लोगों में जिनको अल्लाह पसंद करते हैं, जिनसे जिनको अल्लाह ताला अपना वली कहते हैं, अपनी दोस्ती का वादा करते हैं। अल्लाह ताला हमें आपको उनमें उन लोगों में शामिल करें, और हमें इसकी कोशिश करें कि हम लोग भी अतखल्लुक़ बिअख़लाक़िल्लाह, अपने अल्लाह के अख्लाक से आरास्ता हो। अल्लाह की शान ये है कि वो जो है अपने दोस्तों को अपने ताल्लुक़ वालों को अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालते हैं। तो हमें भी, हम ईमान वालों को भी इसकी कोशिश करनी चाहिए। हम अल्लाह से दोस्ती और अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा अलमर वाला दीन खलील ही, आदमी अपने दोस्त के दीन पर दोस्त के तरीक़े पर उसकी नकल करता है। जब मोहब्बत ज़्यादा हो जाती है तो आदमी की अब जो है चाल ढाल सब बदल जाती है। बाद लोगों को देखा है दोस्तों की तरह बोलना दोस्तों की तरह चलना इस तरह हो जाता है जब मोहब्बत। अल्लाह से मोहब्बत हो जाए तो फिर वो सिफत हमारे अंदर भी पैदा होनी चाहिए कि हम लोगों को अपने दोस्तों को अपने अहले ताल्लुक को अंधेरों से कुफ्र के शिर्क के अंधेरों से ईमान की रोशनी की तरफ लाएं।
अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।